लगता है तुम शायद हमारा दर्द कम नहीं करना चाहते। ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर कैसी बात है? मैडम जी, आप शादीशुदा हैं। ये मैं कभी नहीं करूंगा। मैं नमक हराम नहीं हूँ। मैं आपकी सुरक्षा के लिए अपनी जान दे दूंगा, लेकिन सिर्फ सुरक्षा। लगता है तुम शायद हमारा दर्द कम नहीं करना चाहते। ऐसी कोई बात नहीं है। तो फिर कैसी बात है? मैडम जी, आप शादीशुदा हैं। ये मैं कभी नहीं करूंगा। मैं नमक हराम नहीं हूँ। मैं आपकी सुरक्षा के लिए अपनी जान दे दूंगा, लेकिन सिर्फ सुरक्षा के।